भारत को ही नहीं तो पूरे दुनिया को बनाऊंगी। धन्यवाद अजंता गुफाओं के क्षेत्र में वागेरा नदी का वॉटरफॉल और प्रकृति का रम्य नजारा देखते हर एक मनुष्य अपने दांतों तले उम्मीद दबाता है चक्रवर्ती मौर्य सम्राट अशोक छत्रपति शिवाजी महाराज छत्रपति संभाजी महाराज तथा संतों ने बुद्ध के राह पर चलने के लिए समाज को मार्ग दिखलाया चक्रवर्ती मौर्य सम्राट अशोक ने बुद्ध से प्रभावित होकर भारत में चौरासी हजार बुद्ध विहारों का निर्माण किया उनमें से पंडरी का मंदिर उस बुद्ध विहार पर आर्य ब्राह्मणों ने कब्जा कर अपने फायदे के लिए बुद्ध को विठल बनाया यह वास्तविकता है संत तुकाराम महाराज अपने अभंग के माध्यम से बताना चाहते हैं कि धर्म लोपला धर्म जहाला हेतु न पहासी, धर्म लोपला धर्म जहाला हेतु न पहासी, या लागी बुद्ध रूपी पंडरी नादसी या लागे बुद्ध रूपी पंडरी नादसी संत नामदेव महाराज कहते हैं बोद्ध अवतारी आम्ही झालो संत बोध अवतारी आम्ही झालो संत वर्णवाया म्हणे पंढरी का विठ्ठल कोण है संत नामदेव महाराज भी अपने से कहते है कि शोधाचा महाशोध बोधाचा महाबोध शुद्धाचा ही शुद्ध बुद्ध विटेवरी शुद्धाचा ही शुद्ध बुद्ध विटेवरी वास्तविकता तो यह है पंढरी का विठ्ठल ही बुद्ध है पंढरी का विठ्ठल ही बुद्ध है माऊली तुकाराम महाराजाचा अभंग आहे नऊशे नऊ अभंग नावी रुपी अंगी लावता विठ्ठाळ निर्मळ ते शुद्ध तथागत भगवान गौतम बुद्ध